अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा अगर आपके रिक्शे के व्हील से आवाज आते हैं, महलियों में गलियों में से चरचर आवाज या ठक ठक आवाज आते है, तो ये आवाज किस चीज करता है। आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा। तो ये आवाज आपके डिस्क ब्रेक से आते हैं। डिस्क ब्रेक में लेदर लूज है तो ये टक टक या चरचर आवाज जरूर आता है। और ये आवाज क्यों आते है, लेदर क्यों लूज है। लेदर इसलिए यूज जब आप अपने रिक्शे के व्हील में लेदर रिप्लेस करना चाहते हैं या नया लेदर डालते हैं, तो लेदर में नीचे एक पत्रे है जो स्प्रिंग का किरदार अदा करते हैं। तो अक्सर ये मैकेनिक ये पत्रे इससे निकालते हैं, तो इसलिए ये आवाज पैदा करते हैं। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा ये आवाज आपने किस तरह से दूर करना है और ये पत्रे आपने किस तरह से आपने लगाना है। तो वीडियो बहुत गौर से देखिएगा। ये एक तेज रफ्तार रश्का है, इसमें ये पतरे नहीं है डिस्क ब्रेक में, इसलिए इसका लेदर बहुत लूज है, ये टक टक आवाज पैदा करते हैं। तो इसको आपने किस तरह से ये पतरे अपने लगाना है। तो सबसे पहले आपने ये 14 नंबर चाबी की मदद से आपने ये 14 नंबर बोल्ट को खोलना है। ये रहा इसका लेदर, ये रहा दूसरा लेदर। अब बारी है इस पतरी की। ये पतरे आपने इस तरह से लगाना है। इस पतरी के ये जो दो दांते हैं, ये दो दांते आपने नीचे के साइड से आपने लगाना है। ये दो दांते हम थोड़ा सा नीचे करते हैं। इस तरह से आपने ये लगाना है। तो ये पतरे बैठ गया। इस तरह से आपने ये पतरे लगाना है। अब बारी है दूसरी पतरी की। ये रहा दूसरा पतरे, इसको भी थोड़ा सा हम नीचे करते हैं, इसका दो दांत। अब आप इस पतरी को आपने इसका जो दो दांत है इसको अपने ऊपर की तरफ से आपने लगाना है, इस तरह से। तो ये रहा आपका पतरी का काम मुकम्मल। इसके बाद आपने लेदर को डालना है। अगर आपने ये पतरी लगा दिया है, दोनों पतरी, और आपका लेदर नहीं बैठता, तो आपने इस तरह करना है, एक पतरे को आपने निकालना है। ये इस वजह से अक्सर बास लेदर थोड़ा सा बड़ा आता है, तो इसलिए ये मसला करते हैं। तो एक पतरे को आपने निकालना है और एक पतरे को आपने ज़रूर लगाना है। तो इसके बाद ये लेदर बिल्कुल टाइट हो जाएगा और कोई आवाज़ नहीं करेगा। आप देखो, हमने दूसरी साइड का लेदर बैठा दिया है। अब ये दूसरी की बारी। हमने इनमें दोनों पतरी को लगा दिया है। ये रहा, ये भी बैठ गया। अब आपने ये डिस्क को बंद करना है और 14 नंबर बोल्ट की मदद से आपने टाइट करना है। तो ये रहा आपके रश्के का लेदर बिल्कुल टाइट हो चुका है। इसके बाद ये कोई भी आवाज़ नहीं करेगा। उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और आपका कुछ सवाल है तो कमेंट में हमसे पूछ सकते हैं। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारे हर नया आने वाली वीडियो आपको बर वक्त मिल सके।